अरे मुझे चिप्स किसने बना दिया? हे मैं हूँ मिस्टर आलू। बाजार में लोग मुझे सब्जी और राजा भी कहते हैं। अरे पागल लड़की, तेरे को इन सभी आलू में मैं ही दिखा था क्या? अभी मेरे को कहाँ लेके जा रही है तू? अरे बाप रे, ठंडा पानी है, जुकाम लग जाएगी मेरे। अभी क्या करने वाली है? अरे मेरे शैम्पू लगा रहे, मेरा मेकअप उतर जाएगा लड़की। मेरे मेकअप की ऐसी तैसी कर दी इस लड़की ने। अरे पागल लड़की, मेरे को मत काट, मेरे दर्द हो रहा है बहुत। अरे लड़की प्रेस से क्या करने वाली है? लगता है मेरे सुंदर चेहरे को काला कर देगी ये लड़की। अरे प्लीज ऐसा मत करो मेरे साथ। अरे बाप रे, मेरा मुंह काला कर दिया इस लड़की ने। अब मार्केट में मेरी कुछ भी वैल्यू नहीं होगी। अरे लड़की मेरे को खा मत। अरे बाप रे, ये लड़की तो मेरे को खा भी गई। अब आप मेरे को क्या देख रही हो? वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करो।